शॉट में वाटर रॉड आए है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, बहुत जल्दी गर्म हो जाती है। इसकी यूनिक बात ये कि ये जो है करंट पास नहीं करते। सही, ये देख ले, हमने यहाँ से इसे नीचे से ये लगा लिया और तवे लगा हुआ, देख ले, और यहाँ पर जो है इसने ये टच कर लिया, लेकिन करंट ये नहीं करता। सही, हाथों को वो नहीं करता। सही, पानी में डाल लिए, देख ले, डायरेक्टली इसने हीटिंग शुरू कर लिया। सही, इस तरह की इसकी पैकिंग होती है। एफ इसका ब्रांड नेम है और 2000 वाट के। सही, इस तरह की पैकिंग में आते, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के। देख ले, इसने जो है वो शुरू कर ले, देख ले, यहाँ से भी मैं इसको टच कर रहा हूँ, यहाँ से भी मैं इसमें पानी को वो कर रहा हूँ, लेकिन ये बिल्कुल भी ये करंट पास नहीं करता। सही, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, बिल्कुल ब्रांड न्यू लिमिटेड क्वांटिटी में स्टॉक है।